दोस्तों आज की वीडियो में हम कीबोर्ड की जो है अनबॉक्सिंग करेंगे। हमने फ्लिपकार्ट से जो है कीबोर्ड ऑर्डर किया था, तो आज आ चुका है। तो हम इसकी जो है आज हम क्या करेंगे, अनबॉक्सिंग करेंगे। देखिए, चलिए अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहले हमारे पास कुछ काटने के लिए है नहीं, तो इसको जो है खींच कर फाड़ेंगे। अब देखिए निकल गया है जिब्रॉनिक्स। जो हमारा कीबोर्ड जो है, आप देख सकते हैं, ये हमारा कीबोर्ड है। देखिए, अब आपको अगले वीडियो में बताएं कैसे इसको कनेक्ट करेंगे।